एक प्यारे से गांव में एक दादी अम्मा रहती थी। दूध जैसी सफेद साड़ी, चांदी जैसे बाल और मुस्कुराता हुआ चेहरा। उनका सबसे अच्छा दोस्त था आंगन में फैला हुआ आम का पेड़, जो पीले पीले मीठे आमों से लदा रहता था। लेकिन एक दिन 5 शरारती बंदर वहां आ पहुँचे। कभी इधर झूले, कभी उधर कूदे और देखते ही देखते सारे आम गायब कर दिए। दादी हैरान रह गई, पर चुप नहीं बैठी। उन्होंने तुरंत पुलिस को फोन किया और बताया कि आम चोर बंदर आए हैं। कुछ ही देर में पुलिस जीप धूल उड़ाती हुई गांव पहुंची। 2 मजेदार पुलिस वाले जाल लेकर दौड़े, बंदरों को पकड़ने की पूरी कोशिश करने लगे। बंदर कभी पेड़ पर चढ़ते, कभी आम फेंकते, लेकिन आखिरकार पुलिस ने सबको पकड़ ही लिया। दादी ने मुस्कुराकर पुलिस वालों को आम भेंट किए और बंदर उदास चेहरों के साथ जाल में बैठे रह गए। पेड़ फिर से शांत हो गया और दादी की मुस्कान लौट आई। तो बच्चों, याद रखो, चोरी कभी नहीं चलती। ऐसी ही मजेदार कहानियों के लिए सब्सक्राइब कीजिए कहानी झोन को।